नंबर 1, हफ्ते भर में 2 बड़ी इलायची खाने से खांसी की प्रॉब्लम कभी नहीं होगी। नंबर 2, अनार का थोड़ा सा छिलका चबाने से पुरानी खांसी दूर हो जाती है। नंबर 3, घर के कोनों में तेज पत्ता रखने से चूहे नहीं आते हैं। नंबर 4, पपीता खाने से शरीर की सारी गंदगी खत्म हो जाती है। नंबर 5, पुदीने का पानी पीने से सांस फूलने की समस्या दूर होती है। नंबर 6, मैगी खाने से याददाश्त कमजोर होती है। नंबर 7, मिर्च के अचार में थोड़ी सी हींग डालने से अचार लंबे समय तक खराब नहीं होगा। नंबर 8, सेब का जूस पीने से लीवर साफ और स्वस्थ रहता है। नंबर 9, रोजाना भोजन के बाद 1 केला खाने से शारीरिक दुबलापन दूर होता है। नंबर 10, रोज गुड़ खाने से भूख खुलकर लगती है और पाचन शक्ति मजबूत होती है।